कविता ये है कि मैं जो मोहब्बत को कमबख्त कहता हूँ, मैं जो मोहब्बत से दूर भागता हूँ, लेकिन एक दफ़ा जब वो नूरे नज़र, वो आफरीन सी लड़की, वो खूबसूरती मेरे नज़दीक से गुज़री तो कैसे मुझ में मोहब्बत ज़िंदा हो गई। उस दिन पर लिखता हूँ कि सड़क किनारे खड़ा था बस के इंतज़ार में, वो बस सरेआम कब गुज़री कुछ नहीं मालूम। सड़क किनारे खड़ा था बस के इंतज़ार में, वो बस सरेआम कब गुज़री कुछ नहीं मालूम। मैं इस कोशिश में था कि घर लौट आऊँ, कोशिशें नाकाम कब गुज़री कुछ नहीं मालूम। ताहद ए नज़र वही नज़र आया मुझे, ताहद ए नज़र वही नज़र आया मुझे। ज़माने तेरी अवाम कब गुज़री कुछ नहीं मालूम। वो चाँद जो गुज़रा नज़दीक से एक शाम हमारे, फिर शाम कब गुज़री कुछ नहीं मालूम। मैं तो लापरवाह कहता था उल्फत के मरीज़ों को, मैं तो लापरवाह कहता था उल्फत के मरीज़ों को। मुझसे मेरी ही परवाह तमाम कब गुज़री कुछ नहीं मालूम। वो चाँद जो गुज़रा नज़दीक से एक शाम हमारे, फिर शाम कब गुज़री कुछ नहीं मालूम। फिर जब मालूम हुआ कि सामने वाले मकान में ही रहती है वो, तो फिर हर रोज़ मेरी नज़रें मुझे खींच लाने लगी उस दीदार के खातिर। वो कुछ वक्त दरीचे पर रुकता था, दरीचे का मायना होता है खिड़की, और मैं उसे सड़क से निहारता था। तो मेरे एक दिन के हाल पर मैं लिखता हूँ कि सड़क के बीच में रुक गया हूँ उसे निहारने के खातिर, सड़क के बीच में रुक गया हूँ उसे निहारने के खातिर। मैं मर भी सकता हूँ ये मुझको भान नहीं रहता। वो कुदरत जब कुछ देर रुकती है दरीचे पर, आसमान में एक चाँद तब चाँद नहीं रहता। आगे सुनिएगा कि फरिश्ते बुला के कहते हैं मुझे, और भी है जहाँ मैं उससे भी खूबसूरत। मेरा यार इन झूठी बातों पे ध्यान नहीं रहता, और जब से देखा है उस चेहरे को होते बेपर्दा, चाँद तक ने कह दिया वो अब चाँद नहीं रहता। अब उससे ही मेरी शायरियाँ होती है, वो ही हैं जो नगमात हैं मेरे। हालातों पर ही तो लिखा जाता है, और वो ही तो फ़कत हालात हैं मेरे। आपकी ख्वाहिश हो तो उसकी खूबसूरती को बयां करना चाहूँगा। गौर फरमाइएगा कि वो नूरे नज़र ऐसी रश्के कमर, जुल्फ़ों की कशिश यूँ सर्दी की तपिश। वो माथे की बिंदी से ज़रती मोहब्बत, और पलकों से दिल में उतरती मोहब्बत। वो आंखें झुकी है तो ज़िंदा मोहब्बत, वो आंखें उठी है तो ज़िंदा मोहब्बत। वो आंखों की गहराई में है मोहब्बत, ज्यों शायर की हर स्याही में है मोहब्बत। वो काजल तो जैसे मकतब है मोहब्बत, मोहब्बत की खुद की तलब है मोहब्बत। वो कानों से सरकाती जुल्फ़ों की सूरत, शहर ख़यालों की जैसी ये मूरत। वो झुमके जो सोने नहीं देने वाले, नज़ाकत को खोने नहीं देने वाले। वो बाली तो नाक पे कोई सितारा, वो लफ्ज़ जिसे तिश्नगी ने पुकारा। वो जग पे इनायत है उसका मुस्काना, वो बोले तो जैसे बनता है ज़माना। वो पैरों से लिपटी हुई उसकी पायल, फरिश्ते भी देखे तो होते हैं घायल। वो उसका गुजरना, वो उसकी दुआएं, वो सहजादगी उसकी अदाएं। श्रृंगार के सारे पहलू की जो ज़रूरत है, हाँ वो खूबसूरती से भी ज़्यादा खूबसूरत है। बहुत शुक्रिया, बहुत मुस्कुराहट आपको। करमन ने उसकी खूबसूरती पर बहुत कुछ लिखा है। एक शायरी पेश करूँगा कि श्रृंगार, साज, नूर, नज़ाकत, रूप, रश्क, सुंदरता, सादगी, ये सब भी चीख कर यही बताती है। श्रृंगार, साज, नूर, नज़ाकत, रूप, रश्क, सुंदरता, सादगी, ये सब भी चीख कर यही बताती है। काजल की धार में ढक कर रखता है वो पलके, एक फरिश्ता जब नज़रें उठाता है तो खुशबुएं आती है। एक शायरी और है कि हवाओं तक को इजाज़त नहीं है उसे छूने की, हवाओं तक ने हमसे हमसी तकदीर मांगी है। और क्या होगा ज़माने में उससे भी खूबसूरत, चाँद तक ने हमसे उसकी तस्वीर मांगी है। बहुत मुस्कुराहट आपको। फिर उस मल्लिका से इजहार इश्क हो जाए ऐसा ख्याल किया, हमारा भी इकरार इश्क हो जाए ऐसा ख्याल किया। तो हम बस आखिरी 4 पंक्तियाँ हैं, उसके पास प्रपोज़ल लेके गए। उसे लिखा कि जो लफ्ज़ों तक आकर ठहरी हो, मुस्कुराकर और जो गहरी हो, जो आँखों से पढ़ ले दुनिया, वो बात मेरी तुम बन जाना।
जिसको शब्दों की भनक ना हो, जिसमें फ़रेब की खनक ना हो, जिसमें शामिल हो प्रेम का मैं, जिसकी दीवाने समझे ले, जो मुझ में घुलती बसती हो, जो इश्क की धार की कश्ती हो, जो भाव बता जाए मेरे, वो बात मेरी तुम बन जाना। बहुत शुक्रिया आपका। बस अगर सर की इजाज़त हो तो एक शेर को जवाब देना चाहूँगा मैं। सर ने कहा कि बेवफ़ाई पर ही सर अक्सर लिखते हैं, तो मैंने भी लिखा है कि उसके फ़रमाए ज़ख्मों का भी एहतराम करता हूँ। उसके फ़रमाए एहतराम का मतलब होता है इज़्ज़त। उसके फ़रमाए ज़ख्मों का भी एहतराम करता हूँ। वो सितमगर है जिससे मोहब्बत नाकाम करता हूँ। मैं नहीं देखता उसूल उसकी बेवफ़ाई पर, मैं उसे मशहूर करता हूँ और ख़ुद को बदनाम करता हूँ।